हेलो फ्रेंड, क्या हाल चाल है, क्या समाचार है आपके। आशा करता हूँ आप लोग हैं मस्त। और आज आपको मैं बारिश के मौसम में बता रहा हूँ जुकाम खांसी से राहत पाने के लिए कुछ हर्बल टिप्स। और उस टिप्स को आप घर पे आजमाइए। और नॉर्मली ये जो हर्बल्स है वो हमारे घर के आसपास और हमारे किचन में होता है मौजूद। तो इसमें जो पहला चीज़ है वो है हनी, दूसरी चीज़ है तुलसी, तीसरी चीज़ है मुलेठी, चौथी चीज़ है सौंठ और पांचवी चीज़ है बनफसा। इन 5 चीज़ों को आप घर में करिए उपयोग और इसका बनाइए काढ़ा। और इसको आप लीजिए 3 से 4 दिन तक और आपकी जुकाम खांसी बिल्कुल हो जाएगी बाय बाय। और कई सारे परेशानियों से इसके अलावा भी आपको मिलेगा इम्यूनिटी। तो आप इस चीज़ को एंजॉय करिए। और एक आपको जल्दी में बिल्कुल चाहिए या कोई हर्बल्स नहीं मिल पा रहा है इन सब चीज़ों में से, तो हनी टच के नाम से एक आती है खांसी की सिरप, किसी भी मेडिकल पे मिल जाएगा। और इसका जो दाम है वो है 170 रुपया 200 ml का। ठीक है, 170 रुपया 200 ml का। और 100 ml का दाम है 95 रुपीज़। तो आपके किसी भी आसपास के मेडिकल पे मिल जाएगा। ये जानकारी आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बनाइएगा। मैं मुनिंदर सिंह आपके लिए स्वस्थ का कामना करता हूँ। जय हिंद।